चैनल से मेरी स्टडी क्लास में। तो आज की इस वीडियो में सीखेंगे 10 बर्ड्स नेम, यानी कि 10 पक्षी के नाम इंग्लिश और हिंदी में। तो चैनल पर नए बचे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दें। चलो शुरू करते हैं। नंबर 1 पर है पिजन, PIGEON, पिजन। पिजन मतलब कबूतर। नंबर 2 पैरोट, PARROT, पैरोट। पैरोट मतलब तोता। नंबर 3 पर है आउल, OWL, आउल। आउल मतलब उल्लू। नंबर 4 पर है बच्चों फाल्कन, FALCON, फाल्कन। फाल्कन मतलब बाज। नंबर 5 पर है ईगल, EAGLE, ईगल। ईगल मतलब गरुड़। नंबर 6 KITE, काइट। काइट मतलब चील। नंबर 7 पर है बच्चों क्रो, CRO, क्रो। क्रो मतलब कौवा। नंबर 8 पर है हैन, HEN, हैन मतलब मुर्गी। नंबर 9 पर है स्वान, SWAN, स्वान। स्वान मतलब हंस। और नंबर 10 पर बच्चों स्पैरो, SPRAW, स्पैरो मतलब गोरैया। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दो, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर दें। थैंक यू।